आज एक विंडो मिसिंग देखने गया था, उसमें साउंड का प्रॉब्लम था, तो जाके देख रहे हैं कि चिड़िया ने पूरा घोंसला बना के रखा है। देख पा रहे हैं पूरा लकड़ी और लोहे का स्टिक सभी अंदर में है। अभी इसको सर्विस करेंगे फोम से और कचरा सब निकाल देंगे, तभी फिर से ये अच्छे से चलने लगेगा, साउंड भी नहीं होगा। अभी बारिश हो रहा है इसलिए जेट पंप नहीं चल रहा है, लाइन चला गया था इसलिए थोड़ा रुक के अब लाइन आया है। अब जेट पंप स्टार्ट करके इसको सही से सर्विस कर रहे हैं। सर्विस करने के बाद इसको फिटिंग करेंगे अच्छे से फैन ब्लेड को धो चुका हूँ। अच्छे से धुलने के बाद अब फिटिंग हो चुका है। अभी कोई साउंड भी नहीं आ रहा है।